3,80,000 के मॉन्स्टर टायर थार में 8 दिन पहले लगवाए थे, लेकिन इनकी वजह से गाड़ी में कुछ न कुछ रोज नुकसान हो रहा है। इसलिए इन मॉन्स्टर टायर को मैं आज थार में से निकाल रहा हूँ और साथ में आज मुझे एक और आईफोन लेना था, इसलिए सीधा मैं मार्केट की ओर चल देता हूँ। मार्केट से iPhone 16 Pro Max 1 TB में लिया और अब बहुत दिन हो गए आईफोन गिफ्ट करे, इसलिए जिस भी भाई को आईफोन चाहिए फॉलो करके इस वीडियो पे कमेंट कर दो। इन मॉन्स्टर टायरों की वजह से टायर की डिग्गी भी टूटने का बहुत ज्यादा डर था, क्योंकि इस टायर में बहुत ज्यादा वजन है, इसलिए बिना देरी करे मैं डिग्गी से टायर को खुलवा देता हूँ। लेकिन खुलवाने के बाद भी एक बहुत बड़ी समस्या हो रही थी, इस टायर को अलॉय व्हील से अलग करना था, क्योंकि अलॉय व्हील को वापस डिग्गी में लगानी थी, क्योंकि अलॉय व्हील से टायर में ज्यादा वजन है, जिससे गाड़ी की डिग्गी टूटने से बच जाएगी। और ये मॉन्स्टर टायर हाथ से नहीं खुलते, इसलिए इसको हम मशीन से खुलवाते हैं और टायर को बाहर निकाल के सीधा इसे डिग्गी में रख लेते हैं और अलॉय व्हील को फिर से डिग्गी में फिट कर देते हैं। और इन मॉन्स्टर टायर की वजह से गाड़ी बहुत ज्यादा गंदी हो रही है, इसलिए रोजाना गाड़ी को धुलवाना पड़ रहा है। क्या मैंने थार में मॉन्स्टर टायर लगा के गलती कर दी? और अपनी थार का नाम क्या रखना चाहिए कमेंट में बता के जाइएगा।